कहानी का नाम टिल्लू बंदर और जादुई टोपी। जंगल में एक छोटा सा बंदर रहता था जिसका नाम टिल्लू था। टिल्लू बहुत शरारती और चालाक था, लेकिन उसकी एक बड़ी कमजोरी थी, वो कभी किसी की बात नहीं सुनता था। एक दिन टिल्लू जंगल के एक पुराने पेड़ के नीचे खेल रहा था। तभी उसे जमीन में कुछ चमकता हुआ दिखा। जब उसने मिट्टी हटाई तो वहां से एक सुनहरी टोपी निकली। जैसे ही उसने वो टोपी पहनी, अचानक एक जादुई आवाज आई, टिल्लू, अब तुम्हारा हर कहा हुआ पूरा होगा। तुम बन गए हो जादुई टिल्लू। टिल्लू खुशी से चिल्लाया, वाह, अब सब मेरी बात मानेंगे। सुबह होते ही टिल्लू ने सारे जंगल के जानवरों को बुलाया और बोला, अब से मैं जंगल का राजा हूं। मुझे आम, केले और सबसे अच्छा झूला चाहिए। सभी जानवर हैरान हो गए, लेकिन जब उन्होंने टिल्लू की जादुई टोपी देखी तो डर के मारे उसकी बात मान ली। अब टिल्लू दिन भर मजे करता, सबको काम में लगाता और सिर्फ हुक्म देता रहता। लेकिन कुछ ही दिनों में सब जानवर परेशान हो गए। मोर ने नाचना छोड़ दिया, हिरन ने दौड़ना बंद कर दिया और तोते ने बोलना भी बंद कर दिया। पूरा जंगल उदास हो गया। एक दिन एक बूढ़ा कछुआ आया। उसने टिल्लू से कहा, बेटा, असली खुशी तो दूसरों के साथ मुस्कुराने में है, उन्हें परेशान करने में नहीं। टिल्लू हंसकर बोला, अरे, तुम तो पुराने जमाने के हो। लेकिन जब उसने देखा कि अब कोई भी उसके साथ नहीं खेलता और सब उससे दूर भागते हैं, तो उसका दिल भी उदास हो गया। उस रात टिल्लू ने बहुत सोचा और फैसला किया, मुझे सबसे माफी मांगनी चाहिए। अगली सुबह टिल्लू ने अपनी जादुई टोपी उतारी और सब जानवरों के सामने रख दी। वह बोला, मुझे माफ कर दो। मैं फिर से वही पुराना टिल्लू बनना चाहता हूं, जिसके पास दोस्त हों, ना कि सिर्फ हुक्म चलाने का अधिकार। सभी जानवर बहुत खुश हो गए और जोर जोर से ताली बजाने लगे। तोते ने चहक कर कहा, चलो, जंगल में पार्टी करते हैं। उस दिन के बाद टिल्लू फिर से शरारती तो रहा, लेकिन समझदार भी बन गया, और सब ने मिलकर उसकी टोपी जंगल के म्यूजियम में रख दी ताकि सबको याद रहे।